सो व्हाट्स अप गाइस, होपफुली आप सब ठीक होंगे। स्वागत है मेरे चैनल पर ठाकुर ऑन टॉप। और चलो शुरू करते हैं आज का शॉर्ट वीडियो। मैंने अमेजोन से किया था अपना गिम्बल ऑर्डर, जो कि मुझे कोई चाहिए था। मैंने वीडियो रिकॉर्ड करनी होती है, उसके लिए मैंने ऑर्डर किया। और फर्स्टली स्टार्टिंग में मैंने वीडियो बनाते बनाते मेरा फ़ोन गिर गया था। उसके बाद मैंने अपने गिम्बल को कर लिया अनबॉक्सिंग बार में, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। उसके बाद मैंने उसको अंदर से खोल लिया फाइनली। और उसके बाद टेन टेन आपका गिम्बल आपके सामने। और इसका कलर था ब्लैक, काफ़ी अच्छा था। और उसके बाद मैंने देखा बॉक्स में से निकला उसका स्टैंड, जो काफ़ी यूनिक था। और उसके बाद मैंने देखी थोड़ी सी बुकलेट थी। यही था मेरा गिम्बल के साथ एक्सपीरियंस। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। टेक केयर।